नमस्कार, जय भूमिपुत्र लाइव न्यूज में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं आरती सिल्वे। आइए अब देखते हैं खबरें विस्तार से। गोटेगांव में लगातार हो रही बारिश से लोगों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इसी को देखते हुए नरसिंहपुर कलेक्टर गोटेगांव, एसडीएम और एसडीओपी ने गोटेगांव क्षेत्र का दौरा और निरीक्षण किया। भारी बारिश से पानी में डूबे क्षेत्रों का दौरा करने के बाद नरसिंहपुर कलेक्टर दीपक सक्सेना ने कहा कि कुछ तराई वाले क्षेत्रों में फसलों को काफी नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा कि डूब क्षेत्र में मक्का की फसलें काफी हद तक खराब हुई हैं। वहीं लगभग 23,000 हेक्टेयर में खड़ी उड़द की फसल 50% तक बर्बाद हो गई। देखने को मिला है कुछ जो तराई वाले क्षेत्र हैं, यहाँ पर पानी काफ़ी लंबे समय तक लगी रही है, तो मक्का में भी नुकसान हुआ है। अभी विस्तृत सर्वे कराने की आवश्यकता है, जिससे इस बात का आइडिया लग सके कि प्रति किसान को कितना नुकसान हुआ। सर, नर्मदा जी उफान पे हैं सर। नर्मदा किनारे भी लोगों के मकान बने हुए हैं सर, उनके लिए क्या व्यवस्था है? कुछ मकानों को हमने अभी शिफ्ट किया था, जब मकानों में पानी घुस गया था। आंशिक तौर से कुछ मकानों के क्षतिग्रस्त होने की सूचनाएँ मिली है। अभी जैसे ही पानी उतरेगा, इसके बाद हम लोग सघन सर्वे करवाएंगे। सर, फसलों में कितना नुकसान मानते हैं? अभी आज जो मैं उड़द की फसल जो देख के आया, उसमें तो काफ़ी नुकसान है। अभी जो मोटे तौर पे हमारा आकलन ये है कि लगभग 23,000 हेक्टेयर में यहाँ पे उड़द की फसल हुई है। 50% से ज़्यादा नुकसानी तो क्लियर कट दिख रही है।